मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। हाउ वाज योर संडे? नाइस सर। हां सो इफ इट इज नाइस इट मींस दैट यू शुड हैव रिफ्लेक्ट व्हाट हैव यू डन यस्टरडे। यस आस्क मी मंथावर। Ask me Manthavar. Yes, Ritanshu Nikhade. Yes, sir. So what have you done on last Sunday, yesterday? Are you nothing? Nothing. Okay, Srishti Shukla, how was your yesterday's holiday? Very nice. तो ऐसा नाइस में क्या हुआ? Sir, went to Gajendur. Okay, very good. And what have you done over there? Sir, for buying clothes for Raksha Bandhan. अरे वाह वाह वाह. Okay, so. Raksha Bandhan is at what time, beta? 22 August. August. ये तो बड़ी जल्दी खरीद लिया भैया तुमने तो पैसा, है ना? चलिए चलिए, okay. And have you purchased the rakhi and other things? No sir, from online only. अच्छा अच्छा, online online, ठीक है ठीक है. चलो okay, so. Good morning to all of you once again. Welcome back in social science subject live class. Just I have interacted, okay, so that rest of the students would join also. Or कभी कभी क्या है कि पढ़ाई से हट करके भी थोड़ी बातें कर ली जाए तो कोई हर्जा नहीं है, है ना? चलिए, so good. Can anyone please tell me that which chapter have we started in yesterday? Saturday's class. History fifth chapter. History chapter 5. Okay. Thank you. Thank you. I just wait for a second so that the PDF would be open. Yes. Let me do the screen sharing. Yes. Now, please. Thank you. So, yes. Is the screen visible better now? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Very good. Thank you. So, I think we have just begin this section, है ना? Nothing much we have covered. Okay, well, okay. So, let us start chapter from the first policies and the people. Okay. So policies and the people. Now, what are we going to discuss in this section? Okay, we are basically going to discuss कि British government ने, यानी हम लोग अभी इस पूरे chapter में इस साल जो total 10 chapters हैं उसमें इसी चीज को discuss कर रहे हैं कि British government का, that is British colonial rule का India पर क्या असर हुआ, ठीक है? So here we are going to discuss this section policies and the people. अभी इसमें हम basically क्या पढ़ रहे हैं? इस section में हम पढ़ेंगे कि British colonial rule ने, जो British East India Company India में आई 1763 में, सबसे पहले प्लासी की लड़ाई के बाद में Britishers ने Bengal province पर अपना कब्जा किया. They become the ruler of Bengal. और Bengal का ruler बनने के बाद, after becoming the ruler of Bengal, ठीक है? So Bengal का ruler बनने के बाद में, फिर उन्होंने किस तरीके से, ठीक है? एक-एक करके इंडिया को अपने कब्जे में किया, ठीक है?
then they have done all these things. Certainly, their policies, their way affected the large group of Indian population. हिंदुस्तान की हर सेक्शन को क्या हुआ? ब्रिटिशर्स की इन पॉलिसीज के कारण कहीं ना कहीं नुकसान हुआ. तो अभी ये जो सेक्शन है पॉलिसीज इन द पीपल, इसमें हम इन्हीं चीजों को डिस्कस करेंगे. ओके, तो व्हाट दैट द किंग्स, क्वींस, पेजेंट्स, लैंडलॉर्ड्स, ट्राइबल्स एंड सोल्जर्स ऑल वेयर अफेक्टेड इन डिफरेंट वेज. ओके, इन दिस section will also discuss how people resist policies and actions, okay, that harm, okay, their interest or go against their sentiments. So isme hum is cheez ko bhi discuss karenge ki logo ne British government ki jo policies thi, British government ke jo actions the, British government ne jo bhi decisions liye, उनके अगेंस्ट में हिंदुस्तान के लोगों का क्या रिएक्शन था, लोगों ने किस तरीके से इन सारी चीजों का क्या किया, प्रोटेस्ट किया. यहां तक बात आई समझ में? यस सर. दोनों चीजें हम पढ़ेंगे. पहले हम पढ़ेंगे कि अलग अलग ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन पर क्या इफेक्ट हुआ और फिर उन लोगों ने किस तरीके से अपना रिएक्शन दिया. ठीक है, नाउ सो फर्स्ट सेक्शन इज नवाब्स लूज देयर पावर. ठीक है, व्हाट इज द फर्स्ट सेक्शन? नवाब्स लूज देयर पावर. नाउ सो सिंस द मिड 18th सेंचुरी Nawabs and Rajas had seen their power erode. So mid 18th century से यानी 1750 के बाद से ही Nawabs and Rajas had seen their power erode. जो नवाब थे, जो local rulers थे, राजा थे, उनको यह एहसास होने लगा था कि उनकी जो ताकत है वो धीरे धीरे क्या हो रही है, erode. Erode मतलब नष्ट हो रही है, खत्म हो रही है. They had gradually lost their authority and honor. धीरे धीरे वो लोग अपनी जो अथॉरिटी थी, समाज पर जो कंट्रोल था, समाज में जो उनका सम्मान था, जो एक रुतबा स्टेटस था, वो धीरे धीरे क्या हो रहा था, खत्म हो रहा था. क्यों? The residents had been stationed in many courts, है ना, बहुत सारे कोर्ट्स में राजा महाराजाओं के दरबार में ब्रिटिशर्स ने अपने रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट कर दिए थे. तो दोज रिप्रेजेंटेटिव्स वर कॉल्ड एज व्हाट बेटा? रेसिडेंट्स. यहां तक बात आई समझ में? यस सर. रूलर्स रिड्यूस्ड. जो रूलर्स थे, जो कौन थे? रूलर्स. रूलर्स की जो फ्रीडम थी वो रिड्यूस हो गई. देयर armed forces disbanded. The rulers थे, उनकी armed forces को disband कर दिया गया and their revenues and territories taken away by stages. और एक-एक करके जो rulers थे, उनके revenues और territories छीन लिए गए. हम लोगों ने subsidiary alliance पढ़ा था? Yes sir. उस subsidiary alliance में क्या किया था? सबसे पहले उनकी जो आर्म्ड फोर्सेस थी, सेना खत्म कर दी गई, है ना, उनको अपनी फोर्स या सेना रखने की परमिशन नहीं थी. फिर सब्सिडियरी अलायंस के बदले में पैसा देना पड़ता था. कपिल श्रीवास्तव, गुड मॉर्निंग. कपिल, गुड मॉर्निंग बेटा. सृष्टि मत्ते, गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग सर. वेरी नाइस. देखो, इसका मतलब सृष्टि मत्ते क्या कर रही है, जाग रही है कि सो रही है? जाग रही हूँ. अच्छा, और कपिल श्रीवास्तव क्या कर रहा है? सो रहा है.
सो रहा है, इसीलिए तो रिप्लाई नहीं किया है ना। नो सर। अरे तो फिर इतनी देर से क्यों नहीं बोल रहा है भैया? सर माइक अनम्यूट था। अरे तो अनम्यूट करना, अनम्यूट को म्यूट करना पड़ेगा ना, इतना टाइम लगेगा क्या? देखो बेटा क्या है, रिप्लाई मस्ट कम इन टाइम। रिप्लाई जो है बेटा समय से आना चाहिए। यदि समय से नहीं आ रहा है इसका मतलब कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है यू पीपल आर नॉट है ना भाई, हमें क्योंकि हमारे आंखों के सामने तो हो नहीं, तो हमारे लिए ये इंश्योर करने का एक ही तरीका है कि हम क्या करें, क्वेश्चन पूछें एंड रिप्लाई मस्ट कम। ठीक है, ओके, अदरवाइज आई विल बी फोर्स टू मेक यू पीपल स्विच ऑन योर वीडियोस। तो नहीं तो मैं क्या करूंगा, सब लोगों को बोलूंगा कि अपने अपने वीडियो ऑन करके रखो, पर वो वीडियो ऑन करने में समस्या ये है कि ऑल ऑफ यू आर सिटिंग एट होम, तो पता नहीं कौन किस कंडीशन में बैठा रहता है, समटाइम इट इज हैपनिंग। इसलिए मैं डेली वीडियो ऑन करने का नहीं बोलता, ओके, बट ऑडियो के जरिए प्रॉपर टाइम पीरियड में रिप्लाई आना चाहिए। ओके चलिए, ओके सो कैन वी प्रोसीड बेटा नाउ, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक, गुड। सो द फ्रीडम ऑफ द रूलर्स रिड्यूस, है ना, रूलर्स की फ्रीडम कम हो गई, उतने आजाद नहीं रहे, क्योंकि अब ऊपर किसका कंट्रोल हो गया, ब्रिटिशर्स का, ब्रिटिश। मैनी रूलिंग फैमिलीज ट्राई टू नेगोशिएट विद द कंपनी टू प्रोटेक्ट देयर इंटरेस्ट। बहुत सारी जो रूलिंग फैमिलीज, रूलिंग फैमिलीज मतलब जो पुराने राजा महाराजा वगैरह थे, दे ट्राई टू नेगोशिएट विद द कंपनी, उन्होंने प्रयास किया, कोशिश करी कि वो क्या कर सके, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से बातचीत कर सके, क्या कर सके, बातचीत करें, ताकि उनके जो इंटरेस्ट है, उनको जो समस्याएं हैं, वो समस्याएं क्या हो जाए, कम हो जाए। ठीक है, सो वी विल गेट द एग्जांपल ऑफ फ्यू रूलर्स। फॉर एग्जांपल रानी लक्ष्मीबाई ऑफ झांसी, जो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी, उन्होंने एकदम से लड़ाई नहीं लड़ी, पहले उन्होंने निगोशिएट, बातचीत करके समझौते का रास्ता अपनाने की कोशिश करी। सो व्हाट शी वांटेड द कंपनी टू रिकॉग्नाइज हर अडॉप्टेड सन एज अ हायर टू द किंगडम आफ्टर द डेथ ऑफ हर हस्बैंड। उन्होंने पहले बातचीत से समझौते के जरिए अपना काम चलाने की कोशिश की। ठीक है, तो उन्होंने क्या बोला कि उनके जो अडॉप्टेड सन है ना, जिस बच्चे को उन्होंने अडॉप्ट किया था, उस बच्चे को क्या किया जाए, राजा बनाया जाए। ठीक है, ओके। इसी तरीके से वन मोर पर्सन, नाना साहेब, नाउ हु वाज द अडॉप्टेड सन ऑफ पेशवा बाजीराव सेकंड। ठीक है, सो ही प्लीडेड दैट ही शुड बी गिवन His father's pension when the latter died. जब उनके पिताजी की डेथ हुई, ठीक है, तो उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की कि उनके पिताजी को जो पेंशन मिलती थी वो क्या आगे उन्हें दी जाए। But the company, confident of its superiority and military powers, turned down these plea. ठीक है, परंतु जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, कॉन्फिडेंट ऑफ इट्स सुपीरियरिटी एंड मिलिट्री पावर, जिसे अपनी ताकत का और मिलिट्री पावर का बहुत घमंड था, टर्न्ड डाउन दीस प्लियास। प्लियास का मतलब बेसिकली होता है रिक्वेस्ट या एप्लीकेशन। व्हाट इज प्लिया? रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट और एप्लीकेशन। ओके, द कंपनी confident of its superiority and military power, company को अपनी superiority और military power का बहुत घमंड था।
तो इट टर्नड डाउन दीस प्लेयर, उन्होंने अपनी इन एप्लीकेशन को क्या किया, मना कर दिया, यानी दे डिड नॉट एक्सेप्ट द रिक्वेस्ट ऑफ लक्ष्मीबाई एज वेल एज नाना साहेब. ठीक, इन दिस प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग है ना, एक एक करके ब्रिटिशर्स ने क्या किया, कभी सब्सिडियरी अलायंस के नाम पर, कभी युद्ध के जरिए क्या करते गए, हिंदुस्तान के, इंडिया के अलग अलग राज्यों पर अपना कब्जा करते चले. ओके, ये सब हम पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं. सो इन दिस प्रोसेस ऑफ एनेक्सेशन, दूसरे राज्यों के कब्जा करने का ये जो हड़पने का जो नीति थी ब्रिटिशर्स की, उसमें विच वॉज द लास्ट टेरिटरी, अवध. अवध वॉज वन ऑफ द लास्ट टेरिटरीज टू बी एनेक्स्ड. सबसे आखिरी जो टेरिटरीज थी जिस पर ब्रिटिशर्स ने कब्जा किया था, वो कौन सी टेरिटरी थी? अवध. अवध क्या, उस जमाने में उसको क्या कहा जाता था, किंगडम ऑफ अवध. स्टैंडर्ड सेवेंथ में आप लोगों ने कहीं पढ़ा होगा ये वाला चैप्टर. ठीक है, जहां पर हमने थ्री रीजनल किंगडम पढ़े थे, किंगडम ऑफ बंगाल, किंगडम ऑफ हैदराबाद एंड किंगडम ऑफ अवध. सो अवध वॉज द लास्ट टेरिटरीज टू बी एनेक्स्ड. आखिरी में जो लास्ट क्लास ने 1857 के ठीक पहले जो कुछ राज्य ब्रिटिशर्स ने अपने कब्जे में किए थे, उसमें से कौन सा किंगडम था, अवध. एंड व्हाट वाज द कैपिटल ऑफ किंगडम ऑफ अवध, लखनऊ. कैपिटल थी वो कौन सी थी, लखनऊ. लखनऊ वाज वन ऑफ द लास्ट टेरिटरीज टू बी एनेक्स्ड. In 1801, Kapil Pinda, would you like to ask anything? No, sir. हाँ, तो फिर ऑडियो बंद करो. एक. Thank you. So, Awadh was one of the last territories to be annexed. ठीक है, सबसे लास्ट में जो टेरिटरीज थी उसमें से कौन सा था, अवध. इन 1801 अ सब्सिडियरी अलायंस वाज इंपोज्ड ऑन अवध एंड इन 1856 इट वाज टेकन ओवर. अवध के किंगडम को अपने कब्जे में करने की शुरुआत 1801 से ही शुरू हो गई थी. तो 1801 में पहली बार किंगडम ऑफ अवध के साथ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कौन सा समझौता किया, दैट इज आवर सब्सिडियरी अलायंस. और इस तरीके से धीरे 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 किंगडम ऑफ अवध के छोटे छोटे इलाकों को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपने कंट्रोल में कर लिया. एंड इन 1856 इट वॉज टेकन ओवर. और 1856 आते आते पूरा का पूरा किंगडम ऑफ अवध अपने कब्जे में कर लिया. द गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी डिक्लेयर्ड दैट द टेरिटरी वाज बीइंग मिसगवर्न्ड एंड ब्रिटिश रूल वाज नीडेड टू एंश्योर प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन. ठीक है, जो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डलहौजी, उन्होंने ये डिक्लेयर किया कि द टेरिटरी वाज बीइंग मिसगवर्न्ड, यानी यहां पर जो अवध के नवाब थे उनके पास खुद का हायर था, यानी उनका उत्तराधिकारी जीवित था, उनका उत्तराधिकारी जीवित भी था. इतनी बात आई समझ में? बावजूद इसके उन्होंने क्या किया, ब्रिटिशर्स ने अवध के किंगडम पर कब्जा कर लिया. ठीक है, इसके बावजूद भी उन्होंने क्या किया, किंगडम ऑफ अवध पर कब्जा कर लिया. ठीक है,
ओके, यहाँ तक बात आई समझ में? यस सर। मुझे थोड़ा सा एक बात पूछना था। मंथ ऑफ जून में आप लोगों को एक एक्टिविटी दी थी बेस्ट आउट ऑफ बेस्ट वाली, कुछ ध्यान है क्या? हेलो क्लास एट स्टूडेंट, ध्यान है? यस सर। हाँ, किसी स्टूडेंट ने वो एक्टिविटी कंडक्ट करी थी क्या? कुछ वेस्ट बकेट से प्लांटेशन वगैरह ऐसा कुछ दिया था? यस सर। हाँ, कोई एक स्टूडेंट है जिसने वो एक्टिविटी करी थी सर? हाँ, कौन है सर? अनुष्का राय। यस सर, आई हैव आल्सो बीन सर। आई प्लांटेड सर, आई प्लांटेड पॉलिथीन बैग। अनुष्का, तुमने की थी क्या वो एक्टिविटी बेटा? यस सर, आई प्लांटेड प्लांट्स इन वेस्ट बैग्स, वेस्ट प्लास्टिक बैग। प्लांटिंग ट्रीज इन वेस्ट प्लास्टिक बैग, then writing slogans on environment day and making animal poster by using forest waste. ये activity किसी ने बनाई थी, करी थी? Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. I have also planted. Now मुझे ये बताओ, आप लोगों ने इस activities के कोई photographs वगैरह लिए हैं क्या? Yes sir. Taken. Yes sir. Yes sir. अभी सुनो, जिन लोगों के पास भी वो फोटोग्राफ्स हैं, मुझे इस क्लास के बाद में मेरे व्हाट्सएप नंबर पे सेंड कर देना। समझ में आया? यस सर। यस सर। है ना भाई, आपने किसी ने किसी को तुरंत सेंड किए होंगे ना? यस सर। मुझे भारती मैम, हाँ वही उन्हीं के उसमें से। यस सर, भारती जोशी मैम। हाँ, तो मुझे रीसेंड कर दो। समझ में आया? यस यस सर। यस सर, मुझे इस क्लास के बाद मुझे सेंड कर दीजिएगा वो फोटोज, ठीक है सर? विद स्लोगन। यस सर। क्लियर? Yes sir. Yes sir. Now the company now began to plan how to bring the Mughal dynasty to an end. अब British East India Company ने क्या सोचना चालू किया? तो British East India Company का plan क्या बनना शुरू किया कि Mughal dynasty को किस तरीके से completely खत्म कर दिया। वैसे भी Mughal emperor 1850 आते-आते, 1845-1850 आते-आते, वैसे भी मुगल एम्परर का कोई पावर नहीं बचा था। एक छोटा सा जो दिल्ली शहर था, ओल्ड दिल्ली, सिर्फ उस ओल्ड दिल्ली में मुगल एम्परर का राज चलता था। बाकी का पूरा हिंदुस्तान किसके कब्जे में था? ब्रिटिशर्स के या फिर लोकल प्रिंसली स्टेट्स। परंतु ब्रिटिश गवर्नमेंट मुगल एम्पायर को, मुगल एम्परर्स को अपने लिए खतरे के रूप में कंसीडर करती है। सो द कंपनी बिगेन टू प्लान हाउ टू ब्रिंग द मुगल डायनेस्टी टू एन एंड। उन्होंने इवन ये प्लानिंग करना शुरू कर दी कि मुगल डायनेस्टी को कैसे खत्म किया जाए। सो द नेम ऑफ द मुगल किंग वॉज रिमूव्ड फ्रॉम द कॉइन्स मिंटेड बाय द कंपनी। ठीक है, द नेम ऑफ द मुगल किंग वॉज रिमूव्ड फ्रॉम द कॉइन्स मिंटेड बाय द कंपनी। जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कॉइन्स बनाते थे, उसमें से सबसे पहले उन्होंने क्या, मुगल एम्परर का नाम हटाना शुरू कर दिया। ठीक, देन इन 1849 गवर्नर जनरल डलहौजी अनाउंस्ड दैट आफ्टर द डेथ ऑफ बहादुर शाह जफर द फैमिली ऑफ द किंग वुड बी शिफ्टेड आउट ऑफ द रेड फोर्ट एंड गिवन अनदर प्लेस
इन दिल्ली टू रिसाइड इन, ठीक है। सो उन्होंने क्या किया, 1849 में अनाउंस किया कि जो मुगल एम्परर बहादुर शाह जफर है उनकी डेथ के बाद में उनकी जो संतानें हैं, जो रिमेनिंग फैमिली मेंबर्स हैं, उन्हें रेड फोर्ट से निकाल दिया जाएगा और दिल्ली में कोई और जगह रहने के लिए दी जाएगी। यानी ब्रिटिशर्स ने रेड फोर्ट पर भी कब्जा करने की तैयारी कर ली। देन इन 1856 गवर्नर जनरल कैनिंग डिसाइडेड दैट बहादुर शाह जफर वुड बी द लास्ट मुगल किंग एंड आफ्टर हिज डेथ नन ऑफ हिज डिसेंडेंट्स वुड बी रिकॉग्नाइज्ड एज किंग, दे वुड जस्ट बी कॉल्ड प्रिंसेस, ठीक है। फिर 1856 में जो नए गवर्नर जनरल आए उनका नाम क्या था, लॉर्ड कैनिंग। सो ही हैज डिसाइडेड दैट बहादुर शाह जफर वुड बी द लास्ट मुगल किंग, ठीक है। बहादुर शाह जफर जो है वो लास्ट मुगल किंग होंगे और उनकी डेथ के बाद में नन ऑफ हिज डिसेंडेंट्स उनके किसी भी उत्तराधिकारी को राजा के रूप में एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। यहां तक बात आई समझ में? यस सर, यस सर, यस सर। ठीक ना, यस सर। अब इस सेक्शन, तो ये वाला जो सेक्शन हमने डिस्कस किया इसमें हमने किसके बारे में डिस्कस किया कि ब्रिटिशर्स के आने के बाद ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज का राजा महाराजाओं पर, जमींदारों पर क्या इफेक्ट हुआ, ठीक है। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर हैविंग इज रिलेटेड टू व्हाट, द पीजेंट्स एंड द सिपॉय। नाउ पीजेंट्स एंड द सिपॉय यानी इस सेक्शन में हम किसके बारे में डिस्कस करेंगे, पीजेंट्स। यहाँ पीजेंट्स का मतलब फार्मर्स, किसान, और सिपॉयज मतलब दोज सोल्जर्स ऑफ ब्रिटिश आर्मी हु आर द नेटिव ऑफ इंडिया। या सिपॉय, एस ई पी ओ वाई एस, सिपॉय जो शब्द है वो हिंदी के एक शब्द सिपाही का इंग्लिश वर्जन है। इंग्लिश वर्जन इन ए सेंस, ये समवन है स्विच ऑन हिज और हर माइक, किसने माइक ऑन किया है? ओके, तो जो हिंदी में या उर्दू में शब्द यूज किया जाता था सिपाही, ठीक है, तो सिपाही प्रॉपरली प्रोनाउंशिएट नहीं कर पाते थे, तो इंस्टेड ऑफ सिपाही, instead of sipahi, what did they pronounce it? They pronounced it as sipoys. उन्होंने क्या pronunciation किया? Sipoys. Sipoys. Good. इतनी बात आई समझ में? Yes sir. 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 So the peasants and sipoys. अब सिपाही किसको कहा जाता था? तो ब्रिटिशर्स ने, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी जो आर्मी बनाई थी, जो फोर्स बनाई थी, उसमें यूरोपियन सोल्जर्स भी भर्ती थे और भारतीय लोगों को भी, हिंदुस्तानियों को भी ऐसे सोल्जर भर्ती किया हुआ, ठीक है। सो यहां पर सिपॉय किसके लिए, इंडियन सोल्जर्स के लिए शब्द यूज किया जाता है। यहां तक बात आई समझ में? यस सर, यस सर, यस सर, यस सर। गुड। इन द कंट्री साइड, नाउ कंट्री साइड मींस रूरल एरियाज, हिंदी में बोले तो ग्रामीण इलाके। दिगेश बारहटे, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग बेटा। गौरव पडस्कर, गुड मॉर्निंग। गौरव,
संस्कृति शेयर की। गुड मॉर्निंग बेटा। गुड मॉर्निंग सर। साईं बाब ने गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग सर। वेरी गुड। गुरुत्व सालवे। गुरुत्व सालवे रिप्लाई। गुरुत्व सालवे स्विच ऑन योर ऑडियो एंड वीडियो बोथ। गुरुत्व सालवे स्विच ऑन योर ऑडियो एंड वीडियो बोथ। गुरुत्व सालवे स्विच ऑन योर ऑडियो एंड वीडियो बोथ। Yes, sir. बेटा, why have you taken this much time? It means you was not sitting in front of your mobile phone. कहाँ गायब हो गए थे? गुरुत्व सालवे reply. गुरुत्व सालवे एम आई ऑडिबल? आद्य पिल्ले एम आई ऑडिबल बेटा? आद्य पिल्ले एम आई ऑडिबल? यस सर। ओके ठीक है। अच्छा व्हाट अबाउट कोकोनट डोसा अप्पम? सर इट इज I ate it. Ane, appam, sir, appam. Today, yes, sir. Appam, yes, I will tell to my mother yes. And I will. Yes, sir. अच्छा वो ठीक है। गुरुत्व सालवे, तुम्हारा नेटवर्क लूज है क्या आज? गुरुत्व सालवे, ओके प्रज्ञा भूमिया गुड मॉर्निंग बेटा। गुड मॉर्निंग सर। थैंक यू बेटा। चलिए वेल सो लेट अस प्रोसीड। ये क्या बीच बीच में पकड़ना पड़ता है ना, अदरवाइज स्टूडेंट्स मे हैव मूव्ड आउट ऑफ द क्लास। चलिए सो इन द कंट्री साइड, ठीक है, कंट्री साइड मीन्स रूरल एरियाज, ग्रामीण इलाके, इंटीरियर पार्ट। इन कंट्री साइड पेजेंट्स एंड जमींदार, पेजेंट्स मतलब किसान, जमींदार है ना थोड़ा सा बड़ा किसान, दे रिसेंटेड, रिसेंटेड का मतलब होता है विरोध करना, रिसेंटेड मींस विरोध करना, असंतुष्ट थे, सेटिस्फाई नहीं, तो दे रिसेंटेड द हाई टैक्सेस एंड रिजिड मेथड्स ऑफ रेवेन्यू कलेक्शन। जो जमींदार थे, जो किसान थे, उन्होंने जो हाई टैक्सेस, जो लगान बहुत ज्यादा लिया जाता था, और रिजिड मेथड मतलब लगान वसूलने के लिए बहुत कठोर कार्रवाई की जाती थी, तो ज्यादा लगान और कठोर तरीकों के खिलाफ इन लोगों ने क्या किया, विरोध किया। मैनी फेल्ड टू पे बैक देयर लोन्स टू द मनी लेंडर्स एंड ग्रेजुअली लॉस्ट द लैंड दे हैड टिल्ड फॉर जनरेशन। इनमें बहुत सारे लोग ऐसे थे, दोस फेल्ड टू पे बैक देयर लोन्स, वे लोग लोन देने में असमर्थ थे, ठीक है। तो बहुत सारे किसान, बहुत सारे जमींदार भी क्या नहीं कर पाते थे, टैक्स जमा नहीं कर पाते थे, लोन नहीं दे पाते थे, सो दे ग्रेजुअली lost the land they had tilled for generation. इसलिए लगान नहीं दे पाने के कारण बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनकी जमीनें किसने छीन ली, ब्रिटिशर्स ने छीन ली। यहां तक बात आई समझ में? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. The Indian voice is the employee of the company also had reasons for discontent. जो भारतीय सिपाही थे, जो लोग
ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में एज ए सोल्जर एम्प्लॉय थे, उनको भी बहुत सारे कारणों से ब्रिटिशर्स के खिलाफ नाराजगी थी, डिसकंटेंट था, ठीक है। यानी जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी थी उसमें जो भारतीय सिपाही थे वे लोग भी बहुत सारे कारणों से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की गवर्नमेंट से नाराज थे, ठीक है। नाराज क्यों थे? दे वेर अनहैप्पी अबाउट देयर पे अलाउंसेस एंड कंडीशन ऑफ सर्विस। सबसे ज्यादा नाराजगी किस चीज को लेकर के थी? पे, सैलरी कम थी, सैलरी के अलावा उनको जो बाकी के अलाउंसेस मिलते थे वो बहुत कम थे, एंड कंडीशन ऑफ सर्विस, उनको जॉब करने की जो कंडीशंस थी वो भी कैसी थी? बहुत खराब थी। सम ऑफ द न्यू रूल्स ओके वायलेटेड देयर रिलीजियस सेंसिबिलिटीज एंड बिलीफ। इसके अलावा ब्रिटिश गवर्नमेंट आए दिन हर बार कुछ ना कुछ नया रूल्स एंड रेगुलेशंस निकालती रहती थी, ठीक है। इट ऑल्सो वायलेटेड देयर रिलीजियस सेंसिबिलिटीज एंड बिलीफ, जिसके कारण उनके धार्मिक विश्वास पे हमेशा क्या लगती थी? चोट लगती थी। यहां तक बात आई समझ में? यस सर। यस सर। ब्रिटिश गवर्नमेंट जो नए नए रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर के आती थी उसमें से बहुत सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थे, बहुत सारे जो नियम थे वो उनके धार्मिक विश्वासों को क्या करते थे? ठेस पहुंचाते, ठीक है। अब उसमें से एक कंडीशंस के बारे में हमें यहां पर बताया गया, बट लाइकवाइज देयर वर नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स, बहुत सारी ऐसी समस्याएं थी जिसके कारण इंडियन सोल्जर्स किससे नाराज थे? ब्रिटिशर्स से नाराज थे, है ना। हमने एक वीडियो सैटरडे के दिन देखा था। यस सर। यस सर। उसमें एक नई चीज बताई गई थी। नई चीज क्या बताई गई थी? कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को तो अपनी आर्मी में सोल्जर्स की जरूरत थी, रिक्रूटमेंट करते थे, है ना। तो बहुत सारे ऐसे सोल्जर्स भी थे हु बिलोंग टू द हायर कास्ट। सोल्जर्स किसको बिलोंग करते थे? हायर कास्ट, ऊंची जात समाज के सोल्जर्स थे, ठीक है। तो जब ब्रिटिशर्स ने लोअर कास्ट के लोगों को ऐसे सोल्जर अपॉइंट करना शुरू किया तो इसका विरोध किसने किया? हायर कास्ट सोल्जर्स ने, क्योंकि उनके सेंसिबिलिटीज और बिलीफ क्या थे? अलग थे, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग कारण रहते थे, रीजंस थे, जिसके कारण ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी में जो इंडियन सोल्जर्स थे दे वर नॉट सेटिस्फाइड, दे वर अनहैप्पी विद द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी फोर्सेस। यहां तक बात आई समझ में? यस सर। यस सर। यस सर। यस सर। यस सर। यस सर। It is right now 9:30, okay? So the time is over for this class. So I am winding up the session. Thank you, sir. And we'll continue it. Thank you, sir. Thank you, sir.